बचपन के हमर प्यार हवे, उहे तो सोरहो सिंगार हवे। बचपन के हमर प्यार हवे, उहे तो सोरहो सिंगार हवे। खाई के जहरवा अपन जनवाली उमान, खुद खरुवतवे खुद खरुवतवे हमर लभरवा तू डोलिया रोकए कहार देखरुवतवे। नमस्कार दोस्तों, मैं राज भाई गाजीपुरी और हम लोग बहुत ही अच्छे लोकेशन पे आए हुए हैं जहाँ पे परिचय कराते हैं। सिंगर जी हैं। नमस्ते, प्रणाम। हम गायिका रश्मि प्रिया, आप सबके पैर छू के यहीं से प्रणाम करते हैं। चैनल का नाम है ए श्री चर्चा। श्री चर्चा। और जितने भी दर्शक हैं सबको प्रणाम करते हैं और लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए एंड फॉलो कीजिए। आप कहाँ से बिलोंग करती हैं? आरा जिला। आरा जिला की रहने वाली हैं। अभी तक आपने कितने एल्बम में मतलब कि गाना गाए हैं? 20 या 25। आपने खुद से गाना गाया? सिंगल। आपके राइटर? मेरे राइटर अर्जुन शर्मा जी हैं प्रोफेशनल, और रोशन सिंह विश्वास। वो कहाँ के हैं? वो यही गोपालगंज के हैं, एक अर्जुन शर्मा, और पटना के हैं ये रोशन सिंह विश्वास। तो आप अकेले सिंगिंग करती हैं या फिर कोई और साथ में रहता है? नहीं, घर वाले। नहीं, वो नहीं, मतलब कि आप ऑलमोस्ट हाँ सिंगर। सिंगल सॉन्ग गाते हैं। एल्बम कितने हैं आपके? 20 या 25। 20 या 25। उन 20-25 एल्बम में से कोई भी सॉन्ग जो आपको याद हो? अच्छा। हिंदी ने बटे भइल रतिया नु हो, धैले बड़ा कहे आदतिया नु हो। अरे दिन बटे भइल रतिया नु हो, धैले बड़ा कहे आदतिया नु हो। हा पापा यही खातिर दिले ना दहेजिया पिया, अरे जते बनी करे कवल जिया पिया। अब ही सजावा जानी से जिया पिया, जते बनी करे कवल जिया पिया। अब ही सजावा जानी से जिया पिया। ये रोशन सिंह विश्वास का गाना है। बहुत ही अच्छा लगा मैम का गाना सुनकर और बहुत ही प्यारा सॉन्ग था। तो और भी इनसे कुछ जानते हैं इस वीडियो में, जैसे कि आपका फैमिली सपोर्ट कैसा है मैम? बहुत अच्छा है। आपके फैमिली फुल सपोर्ट करती है? फुल सपोर्ट करता है। आपके फैमिली में सबसे अच्छा सपोर्ट किसका रहा? सबसे अच्छा सपोर्ट भैया पापा। वो लोग आपका फुल्ली सपोर्ट करते हैं? ऐसे तो पूरा फुल फैमिली का सपोर्ट है और ज़्यादा ही लोग का है। तो अभी आपके साथ यहाँ पे कौन कौन आए आपके फैमिली से? मेरे फैमिली से आए हैं भाई। उनका क्या नाम है? उनका नाम राजा बाबू है। राजा बाबू। हाँ। तो जहाँ भी आप जाती हैं शूट पे वो आपके साथ जाते हैं? हाँ, वो मेरे साथ जाते हैं। तो देखिए यहाँ पे मैम ने बताया कि जहाँ भी ये शूट पे जाती हैं इनके भाई इनके साथ रहते हैं और बहुत ही अच्छा लगा हमें कि एक भाई का मतलब एक बहन का भाई फुल इनका सपोर्ट कर रहा है कि मेरी बहन ऊंची मुकाम पे जाए। तो ये इनसे जानकर बहुत ही खुशी हुआ और हम लोग भी यही मनोकामना करेंगे कि ये जिस मुकाम पे पहुंचना चाहती हैं पहुँचे और बहुत सी तरक्की हासिल करें। और अभी तक आपने मतलब कि जो खेसारी लाल या पवन सिंह हैं इन लोगों के साथ कोई सिंगिंग? नहीं, लोग के कोई मौका मिला, ऑफर? नहीं। आप किस स्टूडियो से सॉन्ग गाती हैं? ये कोई फिक्स नहीं है, कोई भी। अभी तक आपने जो भी सॉन्ग गाया है कौन कौन से स्टूडियो से गाया है? अब तो हमको ही याद नहीं है कौन कौन से गाए हैं। आपने सॉन्ग किया है, गाया है, पर आपको कोई स्टूडियो का नाम नहीं पता है? जो भी हाँ, पता है, क्यों नहीं है। तो कौन सा स्टूडियो है? कौन सा स्टूडियो? श्रेया वाला स्टूडियो है जो सनी सर का है, और अभी स्टूडियो, और रोशन सिंह का भी स्टूडियो है, और हमको खुद नहीं याद है कौन कौन से गाए हैं। तो और भी कोई आपके गाने का बोलो जो पब्लिक में अच्छा रिस्पॉन्स? बचपन के हमर प्यार हवे, उहे तो सोरहो सिंगार हवे। बचपन के हमर प्यार हवे, उहे तो सोरहो सिंगार हवे। खाई के जहरवा अपन जनवाली उमान, खुद खरुवतवे
ये अर्जुन शर्मा का गाना है। और इसके आगे कुछ अंतरा? अच्छा। एक साथ पढ़ल बानी हम हाई स्कूल में, मिलत रहे रोज हमसे गाँव के बहरी पुल में। एक साथ पढ़ल बानी हम हाई स्कूल में, मिलत रहे रोज हमसे गाँव के बहरी पुल में। ढाल वेदा पाजा हमके ओकरा के आखिरी बार, हो देखो रोवतावे हमारा ला भरवा तू डोलिया रोक कहार। देखो रोवतावे हमारा ला भरवा तू डोलिया रोक कहार। बहुत ही प्यारा सॉन्ग रहा मैम का। और हमारे जितने भी श्री चर्चा के दर्शक हैं, जितने भी इस वीडियो को देख रहे हैं, उन लोगों से निवेदन है कि मैम का फुल सपोर्ट करें। और हम आपको और भी वीडियो में बताना चाहते हैं। मैम आपने कितने क्लास तक पढ़ाई की है? अभी तो इंटर में है, फर्स्ट ईयर। आगे क्या आपका? हाँ, आगे पढ़ाई करना है। कितना पढ़ाई करना है अभी? PhD तक। और भोजपुरी इंडस्ट्री में आपने कब से बिलोंग किया है? लगभग 1 या 2 साल। 2 साल हुआ। और 2 साल में आपका काम करने का रिस्पांस कैसा है? अच्छा रहा। जहाँ भी जाते हैं तहलका मचा हाँ, देते हैं? फुल सपोर्ट मिलता है जहाँ जाते हैं वहाँ पे। अभी तक आपने किस किस लोकेशन पे जा चुकी हैं? बहुत सारे लोकेशन पे जा चुके हैं। जैसे कोई? अच्छा, जैसे आपको ये पटना में ये संस्कृति हाँ। देखें, वहाँ पे और यहाँ पे और भी जगह गए हैं। अच्छा, आपसे ये पूछते हैं कि अश्लील के बारे में आपका क्या कहना है? अच्छा, अश्लील तो हमको बिल्कुल भी नहीं गाना है। आपका सॉन्ग कैसा है? मेरा सॉन्ग एकदम साफ़ सुथरा, घर में भी सुन सकते हैं। हाँ, तो अश्लील के बारे में कुछ हमारे दर्शकों को बताइए। हाँ, नहीं गाना चाहिए, और क्या। हम तो मतलब बहुत से सिंगर देख रहे हैं, जितने भी सिंगर गा रहे हैं, मतलब कि आज के दौर में बहुत सारे सिंगर ऐसे हैं, किसी का नाम तो नहीं ले सकते, लेकिन बहुत से सिंगर हैं जो गाना तो गाते हैं लेकिन उसका अर्थ नहीं समझते हैं कि उसका अर्थ क्या निकालें हम। जो सीख के नहीं आते हैं, फर्स्ट टाइम आते हैं, उनको अर्थ नहीं पता चलता और कुछ भी गा देते हैं। यानी कि गाना सिर्फ गाना चाहिए, उसका अर्थ पता ना हो। नहीं, होना चाहिए, सब कुछ होना चाहिए। पहले गाना गाना है तो पहले सीख के आइए और अच्छा गाना गाइए, साफ़ सुथरा गाइए, अश्लील मत गाइए, और क्या। चलिए, बहुत ही अच्छा लगा। मैम अश्लील के खिलाफ़ है और इनका भी गाना बहुत ही अच्छा, अभी तो जो भी गाना सुनाइए बहुत ही अच्छा लगा हमें। और बाकी नेक्स्ट इनका जैसे भी गाना होगा हम लोग जरूर सुनेंगे। आपका चैनल? मेरा चैनल पर्सनल? हाँ, जिस पे आपका गाना आता हो। वो मेरा अनवी है। हाँ, उस पे सॉन्ग आता है। सभी सॉन्ग आपका उसी पे आता है? नहीं, और अलग अलग होके। अभी फिलहाल उसी पे आ रहा है ना। अच्छा, आपके कितने भी चैनल है? मेरे चैनल नहीं है, सबका। जितने पे मतलब कि सॉन्ग आता हो आपका? अच्छा, कोई भी पे आता है, ऐसा कुछ नहीं है कि एक ही पे आएगा, सब पे आता है। आपके फेवरेट हीरोइन कौन है? मेरी फेवरेट अक्षरा सिंह है। और एक्टर? एक्टर तो पवन सिंह है। पवन सिंह? यानी कि आरा के शान है आप लोगों के। हाँ, पवन सिंह। हाँ, आरा के हैं। अभी आपने उनसे मिला है कि नहीं कभी? मिले नहीं हैं। किसी से नहीं? वो मेरा फेवरेट है। आप भी तो उसी क्षेत्र के हैं। हाँ, तो हम क्षेत्र के हैं तो मिले नहीं हैं। हाँ, लेकिन मिलने का मौका मिले ज़रूर मिलेंगे। और उनके साथ गाने का भी आपको? हाँ, मिलेगा तो गाएंगे। मिलेगा तो गाएंगे। हाँ। चलिए, बहुत ही अच्छा लगा मैम से। और हम लोग हमारे श्री चैनल के जितने भी दर्शक हैं, आप अपने मधुर आवाज़ में थोड़ा सा उनको और परिचय दे दीजिए। अच्छा, और क्या परिचय है, सब तो दे ही चुके हैं। जो भी आपको अच्छा, अपने बारे में बता दीजिए। हाँ, अपने बारे में देना है कि आप लोग सपोर्ट कीजिए और हम गाना गाएं, आप लोग पसंद कीजिए और आगे बढ़ें। चलिए, बहुत ही अच्छा लगा मैम से। तब तक के लिए हम लोग का वीडियो देखते रहिए और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, साथ ही बेल आइकन भी दबा दीजिएगा ताकि हमारा जो भी वीडियो नेक्स्ट आए आपके पास जल्द से जल्द पहुंच जाए।